हाय दोस्तों, हम CPCT हिंदी टाइपिंग के लिए टेस्ट लगा रहे हैं और इससे हम डेली प्रयास करेंगे और कैसे हिंदी में हमारी स्पीड बढ़े। और ये प्रैक्टिस आपको बहुत ही कारगर रहेगी और डेली प्रयास से भी आपकी हिंदी टाइपिंग में बढ़ोतरी होगी। ठीक है, चलो देखते हैं हम आगे। नापना, नमकीन, पति, पीना, जाति, ईसाई, पोर्क, पनीर, सोचना, संतरे, बहु, चिकन, लीजिए, शनिवार, मिर्च, हमने, मानते, शिकायत, जर्मन, पीती, चाचा, कुर्सी, रख, जूते, चूसना, वजह, निशान, जानता, खींचना, सुन, सीखा, रुको, खोना, खाना, मिल, जर्मनी, कमरा, चिंता, जान, ला, सीमित, चित्र, करती, लहसुन, मुमकिन, परिचित, खोजना, परे, रविवार, प्यासी, हासिल, चोर, विशाल, सख्त, लेते, मक्खन, केला, चूहो, विश्वास, सामान, प्रभा, कितने, नर्स, सलाह, रिक्त, जानना, हराते, सोच, पहुँचने, कीजिए, सवेरे, चाची, वक्त, पक्का, जीरा, प्याला, रेलवे, मिले, जानवर, पेरू, पतला, सुन, पहचानना, पे, सत्ता, कितनी, मामूली, हमला, चाहिए, प्रवेश, सेम, कितनी,
नुकसान मना यूनानी तुम करने चम्मच जापानी पवित्र तू पिता मेरी शक्ति प्रति तलाश स्पेन सोमवार चलते पुलिस खाता जरूरत कुत्ता सिखाते होती प्यासा नाश्ता हिरन का माया हमारा चाकू हल्का सजा सस्ती मिस्र चारों पहचान कल चिपकना चुनती मानना करते रूसी बात में चोरी शांत जापान चालाक मालना खाती वहाँ जाते खो पहलू सूप चुराना सस्ता। ठीक है दोस्तों, देखिए स्पीड हमारी रही है बस 22-23 ही रही है। ग्रोथ स्पीड की बात करो ये 24 रही है, 24 स्पीड। ठीक है दोस्तों, और भी टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल में डेली प्रैक्टिस करते रहें और भी वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।